मैं आपको अपने पसंदीदा परिंदे दिखाऊं। ये हैं मेरे पसंदीदा परिंदे, कबूतर और फाख्ता। दोनों मासूम हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये दोनों परिंदे जो हैं इंटरनेशनल सिटी के अंदर जो है बेदर्दी से ना रोड के ऊपर मारे जाते हैं। तो मुझे बड़ा शदीद तरीन जो है ना दुख होता है, अफसोस होता है। आप देख लो, कौवे हो गए, लाली हो गई। लाली मतलब जिसे आप उर्दू में मैना कहते हो, लेकिन मैं अपनी लैंग्वेज में मतलब लाली कहता हूँ। तो वो कौवा हो गया, चील हो गई, उकाब और लाली, वो कभी भी रोड के मतलब रोड पे जो है किसी गाड़ी के नीचे आके नहीं मरेंगे। लेकिन ये जो कबूतर हैं और जो फाख्ता हैं, ये रोड के ऊपर आके मरते हैं। और इसकी वजह पता क्या है? क्योंकि ये मासूम है।